एक बिल्ली ने एक जलपरी की पूंछ काट ली, जिससे जलपरी रोने लगी। लेकिन बिल्ली ने जलपरी की पूंछ को सजाकर वापस कर दिया, जिससे जलपरी खुश हो गई और समुद्र में चली गई। जलपरी ने बिल्ली को धनवान बनाने का फैसला किया और उसे बहुत सारा धन दिया, जिससे बिल्ली अमीर हो गई। बिल्ली ने अपने लिए एक जहाज खरीदा और समुद्र में घूमने लगी। लेकिन जब तूफान आया और बिल्ली डूबने लगी तो जलपरी ने उसे बचा लिया। जलपरी की दोस्ती और मदद के लिए बिल्ली सदा आभारी रही।